हेलो अस्सलाम वालेकुम। मेरे यूट्यूब चैनल एसकेएम थी अनम खालिद में आप सबका वेलकम है। आज हम बनाने जा रहे हैं वेजिटेबल बिरयानी। तो वेजिटेबल बिरयानी बनाने के लिए हमने अच्छे से ऑयल को गर्म करके उसमें ये वेजेस डाल दिए हैं, जिसमें आपको गाजर और मटर और वो फली होती है वो आपको दिखाई जा रही है। तो हम इतना फ्राई करेंगे कि अच्छे से गल जाए, फिर इनको हम डिश आउट कर लेंगे। इसके बाद हम आलू अपने इतना ही फ्राई करेंगे। आलू हमने डाल दिया ऑयल में। आलूओं को भी हम इसी तरीके से इतना फ्राई कर लेंगे कि ये भी गल के अच्छे से तैयार हो जाएं। फिर जैसे अभी हमने गाजर और ये मटर वगैरह डिश आउट कर लिया, फिर इसी तरह से हम अपने आलूओं को भी डिश आउट कर लेंगे। देखिए आलू थोड़ा टाइम लगाते हैं वैसे, लेकिन अभी हमारे आलू गलने वाले हैं, तो अब हम इनको भी डिश आउट कर लेते हैं। अब उसके बाद जो है हम अपनी फूल गोभी को फ्राई करेंगे। फूल गोभी बहुत जल्दी फ्राई हो जाती है, इसलिए हम फूल गोभी को बहुत कम टाइम लगाएंगे और फिर फूल गोभी को भी हम अपने जो है जल्द से डिश आउट कर लेंगे, क्योंकि फूल गोभी बहुत जल्दी गल जाती है। तो सारी हमारे वेजेस जो हैं ये रेडी हो गए, फ्राई होके अच्छे से गल गए। तो हमारे वेजेस रेडी हो गए। अब हम अपना दम का सामान रेडी कर लेंगे। देखिए आपको दिख रहा है ये हरा मसाला, ब्राउन प्याज, टमाटर वगैरह ये सब हमने रेडी कर लिया है, और ये साथ में जो है टमाटर, पुदीना, हरी मिर्ची का पेस्ट है। जैसे अभी हम अपना मसाला भुनना स्टार्ट करेंगे। चलें तो फिर हम स्टार्ट करते हैं अपना मसाला। ऑयल गरम करके हमने उसमें अपना पेस्ट डाल दिया, उसमें कुटी मिर्च, हल्दी ये शामिल कर दिया। उसके बाद जो है अब हम इसमें अपना दही शामिल करेंगे। तकरीबन 1 पाव दही हम इसमें ऐड कर देंगे, और दही के बाद हम इसमें पिसा हुआ धनिया ऐड करेंगे, और फिर अच्छे से भून के इसमें अपने वेजेस डाल देंगे। वेजेस भी अच्छे से भुनाई करेंगे हम। जैसे ही वेजेस अच्छे से भून जाएंगे, अच्छा इसमें फूल गोभी हम अभी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि वो घुट जाती है बिल्कुल। वेजेस हमारे भुन जाएंगे, उसके बाद हम अपना दही का पेस्ट रेडी करेंगे। इस दही के पेस्ट में होता है जायफल, जावित्री, छोटी इलायची वगैरह और फूड कलर डाल के इसको अच्छे से रेडी कर देंगे। अब हम अपने चावलों की तरफ आ गए। चावल हमने अच्छे से धो के पकने के लिए रेडी कर दिए। अब जैसे ही हमारे चावल गल जाएंगे, तो हम अपनी तय लगा देंगे अपनी सब्जियों की बिरयानी में। तो आप सबसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप मुझे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और आप ऐसा क्यों करते हैं कि सब्सक्राइब करके अनसब्सक्राइब कर देते हैं, या तो सब्सक्राइब ही ना किया करें। चलें जी, अपने वेजेस में अब हम गोभी भी डाल देते हैं। गोभी डाल देंगे अब हम, और अच्छे से इसको सेट कर देंगे और सब्जियों के साथ। अच्छा, अब गोभी अच्छे से हमारी सब्जियों के साथ सेट हो गई है। अब इसमें हम अपना दही का पेस्ट ऐड कर देंगे जो हमने रेडी किया था। तो इसकी लेयर लगा देंगे हम अपने दही के पेस्ट की। उसके बाद जो है हमने वो दम का सामान जो रेडी किया था, हरे मसाले वगैरह, अब उसकी लेयर लगा देंगे हम। चलें तो हमारा सामान बिल्कुल अच्छे से सेट हो रहा है। अब इसकी लेयर हम लगा रहे हैं अच्छे से। उसके बाद जो है इसको सेट करने के बाद हम इसमें चावल अपने शामिल कर लेंगे। जैसे ही चावल फाइनल बॉयल हो जाएंगे, चलें तो चावल हमारे बॉयल हो गए। अब हम चावल की लेयर लगाएंगे। देखें जी कितने खिले खिले चावल हुए हैं। तो अब चावलों की लेयर लगा दी है हमने। अब हम अपने चावलों को सेट कर लेंगे। चावलों को अच्छा सा सेट करने के बाद इसमें बहुत से लोग घी यूज़ करते हैं बिरयानी में, बहुत से लोग ऑयल यूज़ करते हैं। तो आप जो भी चीज़ यूज़ करते हैं, हम तो घी यूज़ करते हैं बिरयानी में, तो हम घी लगा दिए हमने। अब हमारी बिरयानी दम हो गई है। अब देखें आप हमारी बिरयानी के लुक, कितनी ही बेहतरीन लुक आई है कि बिरयानी देख के दिल कर रहा है कि हम जल्दी से खा लें इसे। तो आप मेरी रेसिपीज़ ट्राई कर किया करें और अपना फ़ीडबैक मुझे लाज़मी दिया करें, और कमेंट्स में भी याद रखा करें मुझे। तो अब हमारी बिरयानी रेडी हो गई है। अब मैं आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाती हूँ। तो अब ये है हमारी बिरयानी की फ़ाइनल लुक। मैंने डिश आउट कर दिया है इसे। तो इंशाल्लाह आप हमें दुआओं में याद रखें। आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।